सब्सक्राइब कीजिए चैनल टेक्नो और क्लिक कीजिए बेल आइकन को हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग। मैं हुसैन और आप देख रहे हैं चैनल टेक्नो एसएन। आज की इस वीडियो में मैं आज फिर अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ दराज और पीके से। मुझे एक पार्सल हो चुका है, रसीद दराज का। आपका दराज का पैकेट दिख रहा है, तो अनबॉक्सिंग हुई दराज की। चलो अच्छी है, तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, क्योंकि अनबॉक्सिंग हुई आज फिर दराज की, तो काफ़ी अच्छा पैकेट है दराज और पीके का। तो अगर आप सोच रहे हो मैं क्या मंगाया यार, आप थंबनेल टाइटल से देख ही ली और आप देखिए ना, वैक्यूम क्लीनर मंगाया मैंने। तो ये मिनी वैक्यूम क्लीनर यूएसबी वाला आप लगाओगे अपने कंप्यूटर में या किसी अडाप्टर से या किसी पावर बैंक से, तो आपको जो वैक्यूम क्लीनर चलने लग जाएगा और आप उससे अपने कीबोर्ड को साफ कर पाएंगे। मैं कीबोर्ड से बंद हो गया, उसको ज़रा साफ हो जाएगा वैक्यूम क्लीनर से। बाकी वो साफ सफाई होती रहती है, वैसे यूज़फुल काफ़ी है, इलेक्ट्रॉनिक है। क्या पता काम करे या ना करे, इसको भी अभी इसी वीडियो में हम लोग टेस्ट करेंगे कि आपको चला कर दिखाएंगे कि चलेगा ठीक है, नहीं चलेगा तो त्रास नहीं भाई, आपने त्रास लगा सका दिया फ्रॉड। तो यार ये अब वैक्यूम क्लीनर बहुत ही अच्छा होगा इंशाल्लाह ताला इस वजन। तो वैक्यूम क्लीनर इतना सा नहीं है, उम्मीद है काम करे और अच्छा काम करेगा हमारे लिए। पावर भी काफ़ी होनी चाहिए। तो रिव्यू में आ रहा था टी बट वेरी पावरफुल, तो छोटा लेकिन पावरफुल बहुत है। शायद उम्मीद है कि पूरा यही होगा, तो टेस्ट करते हैं इसको। तो इसको करते हैं अनबॉक्स। वीडियो कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, नीचे दिए गए बेल आइकन को दबा दीजिए और कमेंट कीजिए कैसी लगी, दूसरों को शेयर कीजिए इस वीडियो को। सो फ्रेंड्स, इसको करते हैं अनबॉक्स, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो फ्रेंड्स, करते हैं हम लोग इसको अनबॉक्स। तो अपने अनबॉक्सिंग नाइफ पकड़ते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं यार, यहाँ पे जो ड्रेस है, मतलब ड्रेस कह रहा हूँ, ये जो दोस्तों हमारे यहाँ पे प्राइस है वो है 289 रुपीज़। मतलब ये मुझे 250 रुपये का वो और 40 रुपये होम डिलीवरी लगी है। तो होम डिलीवरी तो लगनी थी यार, तो इसको हम लोग इस साइड से कर लेते हैं यार। ये देखिए, ये ओपन हो गया है। ये अच्छा हुआ है यार। ओह, इन्होंने तो लेस के पैकेट में दे दिया हमें। देखो यार, दराज की सैलर। लेकिन चलो यार, बॉक्स में मिला, ये अच्छी बात है। नहीं नो, पता नहीं बॉक्स में भेजना था कि नहीं भेजना था। वाह, ये दोस्तों आ गए हमारे सामने। ये है वैक्यूम क्लीनर। तो इसको हम लोग बैक साइड से लेते हैं उतार। तो ये है वैक्यूम क्लीनर। ये वो तरह के नीचे गिर गया। चलो दोस्तों, ये है वैक्यूम क्लीनर। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे इसकी लाइट है ज़रा। इसकी यहाँ पे आपकी मतलब यहाँ पे इस पे लाइट भी आप चला सकते हैं। ये इस पे लाइट एक लगी हुई है, ये देख सकते हैं आप कि ये है लाइट। इससे होता ये है कि मतलब आप इसको यूज़ करके, मतलब आप चेक वगैरह लाइट वगैरह चलती रहती है इससे, ठीक है। तो ये इसीलिए इस्तेमाल होता है। और यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन है, ऑन कर लो या ऑफ़ कर लो। ऑन ऑफ, ये बीच में रुक क्यों रहा है? हाँ, पता नहीं क्यों रुक रहा है, इसको चेक करते हैं। और इस तरफ दोस्तों ये मतलब मिट्टी खींचने वाला है, और ये खींचते हैं अंदर से। और ये है यूएसबी वाला, यूएसबी पोर्ट है। ये यूएसबी पोर्ट में लगेगा, मिनी है ना, तो इसकी वायर इतनी लंबी नहीं है यार। चलो कोई बात नहीं है यार। और ये जो है, इससे दोस्तों हम लोग इसको मतलब साफ़ वगैरह कर सकते हैं इसको। इससे आप इसको क्या कर सकते हैं, साफ़ कर सकते हैं इसको, ठीक है। काफ़ी अच्छा है दोस्तों ये वाला, इससे आप क्लीन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी उसके साथ ही मिला है डब्बे के साथ। तो उसके अलावा हम लोग इसको करते हैं टेस्ट कि कैसा है। चलिए दोस्तों, इसको टेस्ट करते हैं। दोस्तों, इसको हमने इसके अंदर कर दिया इंसर्ट। और ये ऑन ऑफ वाला जो इसका बटन है, इससे दोस्तों हम लोग इसको कर लेते हैं। कह रहा चलेंगे यार, ये क्या है, क्या है यार ये? क्लीनर कितना करके देखते हैं।
तो दोस्तों ये इतनी मिट्टी साफ ही नहीं कर रहा, तो कोई नहीं यार, लोग थोड़ी बहुत कर रहा है, कर नहीं रहा वैसे कर रहा है थोड़ी बहुत, कोई बात नहीं, इतना तो होता है यार, छोटा सा है, क्या इसमें करना है। तो फिर भी यार चलो सही है दोस्तों, वैसे वेस्ट हो गई मेरी, कोई बात नहीं है यार। इस तरह के और भी मैं आप मंगवाते रहूँगा, अगर मुझे अच्छी ना लगे तो मैं आपको बता दूँगा ये सही नहीं रहा है। एक ये उतर जाता है ऊपर से। ठीक है दोस्तों, ये वेस्ट की मनी, आप भी इसको मत मंगाइएगा, मैं इसका लिंक वैसे डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर दूँगा आपको। ठीक है, तो इतनी उसने मिट्टी साफ़ ही नहीं की यार, छोटा सा है, क्या करना है इसमें, तो इसमें कुछ नहीं किया, वेस्ट कर दी मरी ने, हमारे पैसे वेस्ट हो गए हैं। सो आज की इस वीडियो में इतना ही, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबा दीजिए, वीडियो कर दीजिए लाइक, शेयर कीजिए दोस्तों को, कमेंट कीजिए कैसी लगी। सो ऐसे साइनिंग आउट, टाटा।